कभी खाना खाते खाते या हंसते हंसते अचानक हिक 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 शुरू हो जाता है। ये होता क्यों है? हिकअप एक सडन कॉन्ट्रैक्शन होता है डायफ्राम का और वोकल कॉर्ड्स बंद हो जाते हैं। हिक साउंड आता है। जल्दी जल्दी खाना खाना, फिजी ड्रिंक्स, ज्यादा हंसते वक्त एंड स्ट्रेस या एक्साइटमेंट। अक्सर हिकअप्स हार्मलेस होते हैं और कुछ मिनट्स में ठीक हो जाते हैं, लेकिन अगर 48 घंटे से ज्यादा चले तो डॉक्टर को दिखाओ। लॉन्गेस्ट रिकॉर्डेड हिकअप्स लास्टेड फॉर 68 years। नेक्स्ट टाइम जब हिकअप्स आए तो याद करो डायफ्राम का रोल। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।